स्टूडेंट्स, आई वेलकम यू ऑल ऑन योर पीडीएफ एजुकेशन। सो स्टूडेंट्स, जैसे आपको पता है कि जॉब एंड एडमिशन अपडेट से रिगार्डिंग योर पीडीएफ पर ये सीरीज चल रहा है। सो इन केस आप कोई फीडबैक देना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं ताकि हम इस सीरीज को फर्दर इम्प्रूव कर सकें। सो आज का जो जॉब अपडेट है, दैट इज सम नॉन टीचिंग पोस्ट इन एनआईटी सिक्योर। तो लास्ट टाइम जैसे मैंने एनआईटी आंध्र प्रदेश में नॉन टीचिंग स्टाफ की कुछ पोस्ट आपको बताई थी, तो आज है, सो दैट इज एनआईटी सिलचर। दिस इज, दीज आर द वेरियस पोस्ट। ओके, सो दिस इज रिक्रूटमेंट ऑफ वेरियस नॉन टीचिंग पोजीशंस एंड दीज आर द पोस्ट, रजिस्ट्रार, डिप्टी रजिस्ट्रार, असिस्टेंट रजिस्ट्रार, लाइब्रेरियन, मेडिकल ऑफिसर, हिंदी ऑफिसर, सुपरिंटेंडेंट, जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर, टेक्निकल असिस्टेंट, स्पोर्ट एक्टिविटी असिस्टेंट, जूनियर इंजीनियर। नंबर ऑफ पोस्ट आर 37। ओके, सीनियर असिस्टेंट नंबर ऑफ पोस्ट आर 4। ओके, एंड अदर्स आर, दैट इज 1 इन नंबर, superintendent post are 7 in number. Okay, and you can see this. So next is eligibility criteria. Eligibility criteria for registrar. Okay, so experience you are given with master's, and essential criteria is master's degree with at least 55% of marks or its equivalent. Okay, then this is the experience, at least 15 years of experience. Okay, and other than this, these are the various criteria which you need to study before applying. So in case friends, if you are if you know, I will say some of your friends, so they can apply if they are having experience for these kind of post. Other than this, so this is for registrar, I will say. Okay, then other than this, qualification in area of management, engineering or law. So age limit is 56 years. Of course, deputy registrar, method of recruitment is direct. Master's degree hona chahiye with 55%. Then experience देखिए इसमें 9 years experience of assistant professor, okay, and other than this, comparable experience in research establishment or other institutions, 5 years of administrative experience as assistant registrar, okay, and these are the various, I will say, desirable qualifications. Age is not exceeding 50 years. Then assistant registrar, master's degree in any discipline with at least 55% marks or its equivalent. Okay, desirable is qualification in area of management, engineering or law, experience of working in e-office system, okay, a chartered or post accountant for the post of assistant registrar, finance and accounts. Age limit is, so that is less than 35 years. Librarian, method of recruitment is direct. Essential criteria, master's degree in library science, information science, documentation with CGPA of 6.5. in 10-point scale or at least 60% marks or its equivalent. Okay, तो ये है इसमें, तो librarian का आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो अगर आपने master degree की हुई librarian science में, information science में, documentation में, इतने CGPA के साथ और 60% marks, ठीक है, then आप eligible हैं। और experience holding analogous post, at least 10 years experience as deputy librarian. Okay, higher degree PhD is desirable. Next one is medical officer. Okay, so you can read this. Then Hindi officer, similarly master's degree ho Hindi mein, theek hai, and accordingly you can read. Next I will say superintendent post. So method of recruitment is direct. Okay, so first class agar bachelor's degree hai ya equivalent hai from a recognized university, then aap apply kar sakte hain. Ya aapke paas master's degree hai with at least 50% marks. Knowledge of computer applications, not age limit is not exceeding 30 years. ठीक है, तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं सुपरिटेंडेंट की। आई थिंक सो देयर आर 7 पोस्ट एडवर्टाइज्ड। देन देयर इज जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर, अगर आपके पास मास्टर्स डिग्री है हिंदी में, ठीक है, विद इंग्लिश एज अ कंपलसरी सब्जेक्ट, देन आप अप्लाई कर सकते हैं। और सिमिलरली अदर भी इसमें क्राइटेरियाज बताए गए हैं, या तो ये हो या ये बने एलिजिबिलिटी, या ये या ये। ओके, एंड अदर देन दिस, नेक्स्ट वन इज टेक्निकल असिस्टेंट। टेक्निकल असिस्टेंट में आप देखिए, अगर आपने BE, BTech किया हुआ है, MCA किया हुआ है इन रेलिवेंट सब्जेक्ट फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, ओके, या आपके पास फर्स्ट क्लास डिप्लोमा है इन इंजीनियरिंग फील्ड, ओके, विद एक्सीलेंट एकेडमिक रिकॉर्ड, या आपने BSc किया हुआ है, ठीक है, या फिर मास्टर डिग्री इन साइंस हो, ठीक है, MSc किया हुआ है, कितने परसेंट मार्क्स के साथ, दैट इज 50% मार्क्स, एज कितना है, दैट इज नॉट एक्सीडिंग 30 ईयर्स। ओके, तो टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं जिसका नंबर सबसे ज्यादा है इस एडवर्टाइजमेंट के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट इज, आई विल से, दैट इज SAS असिस्टेंट स्पोर्ट्स एक्टिविटी, एंड अदर वन इज जूनियर इंजीनियर। ठीक है, अगर आपने बैचलर डिग्री किया हुआ है फिजिकल एजुकेशन में,
अदर देन दिस स्ट्रॉन्ग रिकॉर्ड ऑफ पार्टिसिपेशन इन स्पोर्ट्स एंड ड्रामा। जूनियर इंजीनियरिंग के लिए क्या है, फर्स्ट क्लास बीईबीटेक हो सिविल इलेक्ट्रिकल में, या फर्स्ट क्लास डिप्लोमा किया हुआ सिविल और इलेक्ट्रिकल में विद एक्सीलेंट एकेडमिक रिकॉर्ड, देन उसके बाद भी आप क्या हो, एलिजिबल हो। एज लिमिट इज 30 इयर्स, एज लिमिट इज 30 इयर्स। क्लियर स्टूडेंट्स? नेक्स्ट वन इज सीनियर असिस्टेंट। सीनियर असिस्टेंट के लिए आप क्या होना चाहिए, 10+2 होने चाहिए विद मिनिमम टाइपिंग स्पीड ऑफ 35 वर्ड्स पर मिनट, और प्रोफिशिएंट होने चाहिए किसमें, कंप्यूटर वर्ड प्रोसेसिंग एंड स्प्रेडशीट में। ओके, डिजायरेबल है प्रोफिशिएंसी इन अदर कंप्यूटर स्किल्स, स्टेनोग्राफी स्किल्स, बैचलर्स डिग्री। ठीक है, एज इज नॉट एक्सीडिंग 33 इयर्स। इस लिंक पर जाके आप क्या कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो इन पोस्ट के लिए। ओके, द एप्लीकेंट मस्ट अपलोड ऑल रेलिवेंट डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्टेड इन कनेक्शन विद द क्रेडेंशियल्स क्लेम्ड बाय हिम और हर इन पीडीएफ फॉर्मेट एट द टाइम ऑफ फिलिंग अप ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म। After submission of the application, the scanned copy of the application form duly signed by the candidate along with documents uploaded at the time of applying has to be forwarded to the email ID this. Okay, with the subject that is application for the post of name of post applicant name. Okay, तो ये है इसमें। उसके बाद आपका written test हो सकता है या personal interview हो सकता है। ठीक है, written test और क्या होगा, personal interview होगा next stage में। तो अभी आपको क्या करना है, इस लिंक पर जाके अप्लाई करना है। तो वहां से जो एप्लीकेशन जनरेट होगा आफ्टर सबमिशन ऑफ द एप्लीकेशन, एप्लीकेशन फॉर्म को स्कैन करना है, उसे साइन करना है, और जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स उस एप्लीकेशन में बताए हैं उनको क्या करना है, उनको भी स्कैन करना है। ठीक है, और उनका एक पीडीएफ बनाना है और इस ईमेल आईडी पर सेंड करना है, और ईमेल में सब्जेक्ट लाइन क्या लिखना है, दैट इज एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट ऑफ दिस देन एप्लीकेंट नेम। क्लियर? ओके, देन लास्ट डेट ऑफ online submission of application form, so that is 2nd July 2021. So there is no need to send the hard copy of the application form. ठीक है, तो application form की आपको hard copy send करने की जरूरत नहीं है NIT में, आपको just mail करना है। ठीक है, सारे documents को scan करके up to this date. So candidates are encouraged to check the institute website regularly for any updates. Then job description बताया हुआ आपको, job description क्या रहने वाला है। ठीक है, 8 आवर्स का इसमें रोटेशनल ड्यूटी रहेगी इन 3 शिफ्ट्स। ही और शी मस्ट स्टे इन द कैंपस। ऑल क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस विल बी रिकॉग्नाइज्ड एज ऑन लास्ट डेट फॉर ऑनलाइन सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन। तो 2 जुलाई तक अगर आपके पास डिग्री है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, इसमें ये बताया गया। तो इसमें जो नेक्स्ट स्टेज होगा, सो दैट इज रिटन टेस्ट एंड इंटरव्यू, उसके बेसिस पे सिलेक्शन होगा। सो यू कैन अप्लाई बाय 2 जुलाई। So friends, if you like this video, so please like it and share it more with your friends. And in case you want to give us some feedback related to this series of videos, so you can tell us in the comment section so that we can improve it further. Okay, so jin students ne abhi tak Wikipedia education ko subscribe nahi kiya hai, wo subscribe kar le. Share this video with your friends also. Thank you very much, friends. Keep watching Wikipedia.